आपके साथ ऐसा ना हो तो आप ये वाटर हीटर खरीद लो। देखो जो नॉर्मल रोड यूज करते हैं लोग, तो उसमें कोई ऐसा अच्छी कवरिंग नहीं होती, तो इलेक्ट्रिक शॉक लगने के बहुत चांसेस होते हैं। लेकिन ये जो रोड है ना, ये पूरी प्लास्टिक कवरिंग के साथ आती है, ऊपर होल्डर तक प्लास्टिक है। ये नॉर्मल रोड ना अच्छी तरीके से स्टैंड नहीं हो पाती बकेट में, जबकि ये रोड जो है बहुत ही नॉर्मल तरीके से ऐसे प्लेस हो जाती है बकेट के अंदर। और इसमें जो है ना ऑटो ऑफ का भी फीचर है। आई मीन जो नॉर्मल वाली रोड है ना, वो ओवरहीटिंग की वजह से काफी बार खराब हो जाती है। इसमें ग्रीन और रेड दो लाइट जलती है और हीट होते ही ये अपने आप बंद हो जाता है। मैंने 1600 रुपए खरीदी है और 2 साल की वारंटी के साथ आती है। नॉर्मल रोड जो है 800 से 1000 रुपए की मिलती है। आई थिंक आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करके यही खरीदनी चाहिए, ज्यादा सेफ है और ज्यादा लंबी चलेगी।